نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة مريم کی آیت نمبر 34 اور 35 گزشتہ آیات میں حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر ہوا اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی غیر معمولی طریقے سے ولادت کا بیان ہوا اور اس کے تحت حضرت مریم کی پریشانی کا حال بھی بیان ہوا اور پھر جب وہ اپنے بچے کو اٹھائے اپنی قوم کے پاس واپس آئیں تو انہوں نے سخت طعن کی اور ملامت کی کہ آپ کے والدین تو بڑے صالح لوگ تھے، نیک لوگ تھے، اور تم یہ بغیر نکاح کے بچہ کیسے لے آئی ہو؟ حضرت مریم کو اللہ تبارک و تعالی نے کنواری ہونے کے باوجود اپنے حکم سے بیٹا عطا فرمایا، اور حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کی عفت اور تقدس کی گواہی قرآن حکیم میں خود اللہ رب العزت نے دی ہے، اور جنت میں حضرت مریم کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کا شرف عطا کیا جائے گا۔ اللہ رب العزت نے نسل انسانی کی افزائش اور بقا کے لیے ایک فطری طریقہ رکھا ہے جس کے تحت ایک مرد و عورت ازدواجی زندگی گزارتے ہیں، جس کے نتیجے میں اللہ رب العزت انہیں اولاد عطا فرماتے ہیں۔ اولاد کی پیدائش میں اگر عورت ظرف کا کردار ادا کرتی ہے تو مرد خام مال فراہم کرتا ہے۔ اسلام نے والدہ کے ساتھ ساتھ والد کے حقوق بھی بیان فرمائے ہیں، اور اللہ رب العزت نے والد کی رضا کو اپنی رضا اور والد کی ناراضی کو اپنی ناراضگی قرار دیا ہے۔ ایک حدیث شریف میں باپ کو والد کو جنت کا دروازہ کہا گیا ہے۔ اولاد ہونے کی عام طور پر ممکنہ چار صورتیں ہو سکتی ہیں: بغیر مرد و عورت کے واسطے کے پیدا ہو جانا، جیسے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش، نہ ماں نہ باپ، صرف مرد سے پیدائش یعنی عورت کے واسطے کے بغیر، اس کی مثال حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا کی پیدائش ہے۔ مرد و عورت کے ملاپ سے اولاد کی پیدائش، جیسے عام مخلوقات کی پیدائش ہم آئے روز دیکھتے ہیں، اور صرف عورت سے مرد کے بغیر، تو یہ صورت واقع نہیں ہوئی تھی۔ مرد و عورت دونوں کے واسطے کے بغیر حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہو چکی تھی، صرف مرد سے یعنی عورت کے واسطے کے بغیر حضرت حوا کی پیدائش ہو چکی تھی، مرد و عورت کے ملاپ سے مخلوق کی پیدائش ہو رہی تھی، مگر مرد کے بغیر صرف عورت سے کسی بچے کی ولادت یہ ابھی تک نہیں ہوئی تھی۔ تو حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو ان کے کنوارے پن اور پاک دامنی میں بیٹا عطا فرما کر اللہ رب العزت نے یہ صورت بھی واقع فرما دی کہ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہیں تو ایسے بھی اولاد دے سکتے ہیں۔ مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حکم سے حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو بیٹا عطا فرمایا تو بچے کی پیدائش کے تھوڑی ہی دیر بعد وہ نو مولود کو اپنے بچے کو گود میں لیے اس دور دراز مقام سے جہاں وہ تکلیف کی وجہ سے چلی گئی تھی واپس اپنی بستی اور قوم کی طرف آئیں۔ اللہ رب العزت نے ان کے دل کو سکون و اطمینان کی کیفیت سے بھر دیا تھا۔
और लोगों ने चूंकि तान करना था, लोगों ने बातें करनी थी, तो उसका इलाज भी खामोशी के रोजे की शक्ल में बता दिया था। इसलिए हजरत मरियम रजी अल्लाह तआला अन्हा को किसी किस्म की कोई घबराहट नहीं थी। जब कौम के लोगों ने कुंवारी मरियम को अपनी गोद में नवमौलूद को उठाए हुए आते देखा तो वो खामोश न रहे और हर शख्स अपने अपने अंदाज में इस इफ़त और इस्मत और पाकीज़गी और पाक दामनी की पैकर हस्ती पर तनकीद व एतराज़ करने लगा। क़ुरान हकीम ने उन लोगों की तमाम तनकीदात और एतराज़ात और तान तशनी को इन अल्फाज में बयान फरमाया है कि उन लोगों ने कहा, ए मरियम तहकीक तूने बहुत ही बुरा काम किया है। मतलब ये कि हम तो तुम्हें बहुत पाक दामन इस्मत और इफ़त का पैकर और इंतहाई पाकीज़ा व इबादत गुजार समझते थे और तूने हमारी तमाम तवक्कुआत को गलत साबित कर दिया। हमारे दिल में आपके लिए जो अकीदत और तकद्दस का महल मौजूद था उसे यकसर मिसमार करके रख दिया कि तुमने इतना बुरा और इंतहाई बुरा अजीब बल्कि अजीब तर काम कर दिया। एक कुंवारी बापर्दा बाहया औरत और उसका बगैर शादी व निकाह के यूं माँ बन जाना और फिर यूं सब के सामने अपने नौ मौलूद को लेकर बेबाकी से चले आना, तुमने तो हद कर दी। नाउज बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो वो कहने लगे, या उख्त हारून मा कान अबू की मरा असौ व मा कानत उम्मो के बगिया। यहाँ पर उन्होंने दो नस्बतें याद दिलाई हजरत मरियम को। या उख्त हारून, ए हारून की बहन। हारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई थे, तो क्या यहाँ पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम की नस्बत याद दिलाई जा रही है या फिर उस दौर का कोई नेक और सालेह शख्स जिसका नाम हजरत हारून अलैहिस्सलाम के नाम पर रखा गया हो। हदीस शरीफ में आता है कि हजरत मुगीरा बिन शोबा रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाती हैं कि जब मैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से गवर्नर बनकर यमन गया तो वहाँ के लोगों ने मुझसे ये सवाल किया कि आप लोग हजरत मरियम रदियल्लाहु अन्हा को हजरत हारून अलैहिस्सलाम की बहन कहते हैं, हालांकि इन दोनों के दरमियान 1000 साल या इससे भी ज्यादा अरसा है। तो वो कहते हैं कि मैंने उनसे वादा किया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम करके बताऊंगा, चुनाचे मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका तस्करा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों की आदत रही है कि वो अपने अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम और नेक बुजुर्गों के नामों पर अपने बच्चों के नाम रखते थे। तो मतलब ये था कि हम हजरत मरियम रजी अल्लाह अन्हा को जिस हारून की बहन कहते हैं वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम नहीं बल्कि हजरत मरियम रजी अल्लाह ताला अन्हा के रिश्तेदारों में या उनके दूर का कोई नेक सालेह शख्स है जिसका नाम हजरत हारून अलैहिस्सलाम के नाम पर रखा गया था। तो लोगों का मकसद ये था कि हम तो तुम्हें इफ़त और पाक दामनी और नेकी और परहेजगारी में मारूफ अल्लाह के वली हारून की बहन यानी उसकी हम पल्ला खातून समझते थे और ये तुमने क्या गजब कर दिया। मा कान अबू किमरा असौ, तेरा बाप भी बुरा आदमी नहीं था। लोगों ने हजरत मरियम रजी अल्लाह तआला अन्हा को आर दिलाते हुए उनके वालिद हजरत इमरान की नेकी व परहेजगारी का हवाला भी दिया कि जिस बाप की तुम बेटी हो वो भी तो नेक आदमी थे, बुरे आदमी नहीं थे। और फिर कहने लगे, मा कानत उम्मो के बगिया, और आपकी माँ भी बद किरदार नहीं थी। लोगों ने हजरत मरियम रजी अल्लाह अन्हा को आर दिलाते हुए उनकी वालिदा हजरत हन्ना की इफ़त व पाक दामनी का भी हवाला दिया। लोगों का मकसद ये था कि ए मरियम तुम इतने जलील कदर और अजीम शान वालिदैन की बेटी हो जिनकी नेकी और परहेजगारी की मिसालें दी जाती हैं और इस कदर घटिया काम की तुझसे हमें हरगिज़ तवक्को नहीं थी।
मुफसरीन इकराम फरमाते हैं कि उन लोगों ने हजरत मरियम रजी अल्लाह तआला अन्हा पर एतराज करते हुए उनके खानदान का जिक्र किया कि तुम्हारे माँ बाप तो ऐसे न थे। इससे मालूम होता है कि खानदान की अहमियत हर दौर में एक तस्लीम शुदा हकीकत रही है और इस्लाम से पहले भी हर शख्स अपने खानदान की इज्जत और अजमत का लिहाज रखता और इस बात का ख्याल रखता था कि उसके किसी अमल से उसकी खानदानी इज्जत मुतासर न हो। यूरोप में खानदान की कोई अहमियत नहीं क्योंकि बाप तो वहाँ अक्सर औकात मालूम भी नहीं होता। जहाँ तक माँ का ताल्लुक है तो उसे भी कोई हैसियत नहीं दी जाती। यही वजह है कि वहाँ खानदानी इज्जत अजमत व शराफत जैसे अल्फाज अपना माना व मफहूम खो चुके हैं। ये बात भी याद रहे कि इंसान की अखलाक और किरदार पर उसके माहौल का असर जरूर होता है। जैसी सोसाइटी में जैसे मुआशरे में उठना बैठना होता है इंसान से काम भी वैसे ही सरजद होते हैं। इसलिए बुरे माहौल और बुरी सोसाइटी से बचने का खास एहतमाम करना चाहिए। एक हदीस शरीफ में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे साथी और अच्छे दोस्त अच्छे हमनशीन और अच्छे माहौल की मिसाल इत्र फिरोश से दी है। जिसके पास बैठने वाला ख्वाह वो इत्र खरीद कर लगाए या न लगाए उसकी खुशबू बहरहाल उसे पहुंचती है। और बुरे साथी और बुरे माहौल की मिसाल आग की भट्टी में काम करने वाले से दी है। जिसके पास बैठने वाला आग और धुएं से हर हाल में मुतासर होता है। तो हजरत मरियम रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जब लोगों की जहर में बुझी हुई बातें और ताने सुने तो हजरत मरियम ने अपनी गोद में मौजूद नौमौलूद की तरफ इशारा किया। मतलब ये था कि मैंने तो अल्लाह की रजा के लिए आज के दिन बात न करने का रोजा रखा हुआ है, लिहाजा मैं तो तुम्हें कोई जवाब दे नहीं सकती। इस नौमौलूद से ही पूछो जो पूछना है कि ये कौन है और कहाँ से आया है। लोग हैरान होकर कहने लगे हम इस नौ मौलूद से बात कैसे करें जो अभी तक बोलना भी नहीं जानता। ये कैसे मुमकिन है कि ये सारी बात सुने भी और समझे भी और हमें जवाब भी दे। अभी वो इन्हीं बातों में मगन थे कि नौ मौलूद बोल पड़ा अपनी वालदा मोहतरमा की गोद में, قال اني عبد الله अल्लाह ताला का बंदा हूं मैं। जैसा कि तुम समझ रहे हो वैसा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत कामिला से कुंवारी माँ के बतन से मुझे पैदा फरमाया है। मुझे अल्लाह ने किताब दी है और नबी बनाकर भेजा है। मुझे नमाज और ज़कात की ताकीद की गई है। मैं अपनी वालदा के साथ नेकी करने वाला हूँ। मुझ पर सलामती है पैदाइश के दिन, मौत के दिन और दोबारा उठाए जाने के दिन। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जो उस वक्त कलाम फरमाया वो भी बयान हो चुका। तो अब इन दो आयात में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की शख्सियत पर खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तबसरा फरमाया है और इसके बाद फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का बयान होगा। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला फरमाती हैं ज़ालिका ईसा इब्न मरियम, ये हैं ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम, जिन्होंने गुज़श्ता आयात में जो गुजर चुका है अपना तआरुफ खुद कराया। इब्तदाई दौर में लोग आपको इसी नाम से पुकारते थे और इसकी मिसाल सूरत मायदा में मौजूद है कि आपके हवारियों ने आपको इसी तरह खिताब किया था। सूरत मायदा में है इज़ क़ाल अल हवारियून या ईसा इब्न मरियम, और क़यामत के दिन भी आपको इसी नाम से पुकारा जाएगा। वइज़ क़ाल अल्लाह या ईसा इब्न मरियम, अल्लाह ताला फरमाएंगे कि ए ईसा इब्न मरियम क्या तुमने लोगों को कहा था कि मुझे और मेरी वालदा को अल्लाह के सिवा माबूद बना लो। आप सिर्फ हजरत मरियम के बेटे हैं, बगैर वालिद के तवस्सुत से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको पैदा फरमाया है। ये भी कुरान हकीम की सदाकत है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भेजा बनी इसराइल की तरफ पैगंबर बनाकर और बनी इसराइल ही में पैदा हुए, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल की तरफ नबी बनाकर मबऊस फरमाए गए और ईसा अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल में पैदा हुए। लेकिन एक अजीब बात है, कुरान हकीम में जहां भी देखें
حضرت موسیٰ علیہ السلام جہاں بھی اپنی قوم کو مخاطب کرتے ہیں تو فرماتے ہیں یا قوم انکم ظلمتم انفسکم، تو اپنی قوم کو قوم کہہ کر ہی پکارتے ہیں اور اسی قوم کی طرف ہی نبی بنا کر اللہ نے ان کو بھیجا تھا، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اسی قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب قوم کو مخاطب کرتے ہیں تو یا قوم نہیں فرماتے، یا بنی اسرائیل فرماتے ہیں۔ قرآن حکیم میں جہاں بھی دیکھیں عیسیٰ علیہ السلام ان کو یا بنی اسرائیل کہیں گے، جبکہ موسیٰ علیہ السلام ان کو یا قوم فرمائیں گے۔ تو فرق کیا ہے اور یہ فرق کیوں رکھا گیا؟ تو وہ بات واضح ہے کہ ہو سکتا ہے کل کو کوئی اعتراض کر اٹھے کہ قومیت بنتی ہے باپ کی نسبت سے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد وہ بھی بنی اسرائیل میں سے تھے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام خود بھی بنی اسرائیل میں سے ہیں، تو اس لیے وہ ان کی قوم ہوئی۔ جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی چونکہ والد نہیں ہیں، بغیر باپ کی اللہ نے آپ کو پیدا فرمایا، آپ کی والدہ بنی اسرائیل سے ضرور تعلق رکھتی ہیں لیکن قومیت باپ کی نسبت سے بنا کرتی ہے اور ان کا باپ ہے نہیں، تو اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی بھی ان کو اپنی قوم نہیں فرمایا بلکہ بنی اسرائیل کہہ کر مخاطب کیا ہے، اور قرآن حکیم میں بھی یہی بیان کیا گیا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہے قول الحق الذی فیہ یمترون، سچی بات یہی ہے جس میں لوگ جھگڑا کرتے ہیں۔ جھگڑا کرنے والے انتہائی درجے کے دو گروہ پیدا ہو گئے۔ یہودیوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کو اور حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو برا بھلا کہا، معاذ اللہ، انہیں جھوٹا کہا، انہیں دجال کہا، کذاب کہا، معاذ اللہ، بہت کچھ کہا۔ اور اس کے برخلاف نصارہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعریف میں مبالغہ کر کے انہیں الوہیت کے درجے تک پہنچا دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ دونوں گروہ گمراہ ہو کر جہنم واصل ہوئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام نہ تو قابل ملامت ہیں اور نہ ہی وہ خود خدا ہیں، بلکہ حق بات یہ ہے کہ وہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹے اور اللہ کے بندے ہیں، جیسا کہ انہوں نے خود اقرار کیا انی عبد اللہ، کہ میں اللہ کا بندہ ہوں۔ خود اللہ رب العزت نے بھی ان کو یہی خطاب دیا، ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ، سورۃ الزخرف میں ہے کہ وہ ایک بندے تھے جن پر ہم نے انعام کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی ارشاد فرمایا ما کان للہ ان یتخذ من ولد، اللہ کے لیے لائق نہیں ہے کہ وہ کوئی اولاد بنائے، اس کی ذات ایسی کمزوریوں سے پاک ہے، اللہ تبارک و تعالی کی نہ تو حقیقی اولاد ہے اور نہ ہی مجازی۔ حقیقی اولاد جنس سے ہوتی ہے، اگر اللہ کی اولاد مانی جائے تو پھر خدا کی جنس بھی ماننی پڑے گی، العیاذ باللہ، جبکہ اللہ رب العزت کی ذات قدیم ہے، ہمیشہ سے ہے اور ازلی ہے، ہمیشہ رہے گی، اس کی کوئی جنس نہیں۔ تو اللہ رب العزت کی حقیقی اولاد نہیں تسلیم کی جا سکتی، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی مجازی اولاد بھی نہیں مانی جا سکتی، منہ بولا بیٹا بھی نہیں تصور کیا جا سکتا اللہ رب العزت کے لیے، کیونکہ منہ بولا بیٹا ہو یا مجازی اولاد، اس کی ضرورت انسان کو پڑتی ہے، کیونکہ انسان کمزور ہے، جس پر بڑھاپا بھی آتا ہے، جس پر موت بھی واقع ہوتی ہے، جسے اپنے ساتھ معاون اور مددگار کی ضرورت بھی پیش آتی ہے، جبکہ اللہ رب العزت ان تمام چیزوں سے پاک ہے۔ در حقیقت لوگ غلطی کرتے ہیں اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو دنیا کے بادشاہوں پر قیاس کرتے ہیں، جس طرح دنیا کے بادشاہ حکمران انتظامی امور کے لیے اپنے گورنر یا نائب مقرر کر کے انہیں کچھ اختیارات دے دیتے ہیں تاکہ امور سلطنت خوش اسلوبی سے انجام دیے جا سکیں، اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی حکمران کسی بادشاہ تک پہنچنے کے لیے واسطہ تلاش کرتے ہیں، بغیر واسطے کے ہم نہیں پہنچ سکتے،
और फिर वो मिसाल देती हैं कि देखिए एक छत है, हमने मकान बनाया, मकान के ऊपर कमरे के ऊपर छत बनाई गई जो जमीन से 11-12 फुट ऊंची है। अब उस छत तक पहुंचने के लिए अगर ऊपर हमने जाना हो तो सीढ़ी बनाते हैं, बगैर सीढ़ी के हम छत तक नहीं पहुंच सकते। तो जिस तरह हम बगैर सीढ़ी के छत तक नहीं पहुंच सकते, तो इस तरह बगैर किसी वास्ते के अल्लाह रब्बुल इज्जत तक कैसे पहुंच सकते हैं, ये मिसाल दी जाती है। हालांकि बात यह है कि समझा जाए अगर कि हम छत पर जाने के लिए सीढ़ी का इस्तेमाल करते हैं, और वो इसलिए करते हैं कि हमारे और छत के दरमियान फासला है, अब उस फासले को तय करने के लिए सीढ़ी लगाते हैं, तो क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत और हमारे दरमियान भी कोई फासला है जिसको तय करने के लिए हम सीढ़ी लगाएं या हमें सीढ़ी की जरूरत पेश आए? तो कुरान हकीम से अगर पूछें तो कुरान हकीम में परवरदिगार आलम खुद इरशाद फरमाते हैं, नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि मैं तो तुम्हारे इतना करीब हूँ कि दुनिया का कोई रिश्ता और ताल्लुक तुम्हारे इतना करीब नहीं है, मैं तो तुम्हारी रगे हयात से भी ज्यादा तुम्हारे करीब हूँ। जब वो ज़ात इतना करीब है तो फिर वहाँ सीढ़ी की जरूरत कैसे पेश आएगी? वो किसी ने कहा है ना कि दिल के आईने में है तस्वीर यार, जब जरा गर्दन झुकाई तो दिखाई दी। वो तो अपने दिलों में रहता है, परवरदिगार आलम तुम्हारे बहुत करीब है, वहां सीढ़ी लगाने की जरूरत पेश नहीं आती, और नहीं दुनिया के काम अंजाम देने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत को कोई दुश्वारी पेश आती है, और न ही अल्लाह रब्बुल इज्जत को किसी मददगार की, किसी मुआविन की ज़रूरत है ताकि उसको इख्तियार देकर वो भेज दें ताकि वो भी इमदाद करें और तआवुन करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत को इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात ये कि औलाद जो होती है वो नस्ल की बका के लिए होती है। इंसान में फितरती तौर पर यह जज्बा पाया जाता है कि उसके बाद उसकी नस्ल कायम रहे। हर शख्स चाहता है कि मैं दुनिया से जब जाऊं तो नस्ल छोड़ कर जाऊं, मेरा कोई वारिस भी हो। मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत को इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है, और ना अल्लाह रब्बुल इज्जत को बकाए नस्ल की ज़रूरत है, क्योंकि अल्लाह ताला खुद ही हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगे, अजली और अबदी हैं, न उस पर फना है और न उसे बकाए नस्ल की ज़रूरत है। तो इसलिए अल्लाह ताला के लिए औलाद तजवीज़ करना एक लाहासिल चीज़ है। और तीसरी बात यह है कि औलाद बुढ़ापे में, कमज़ोरी में, बीमारी में खिदमत करती है इंसान की, और इंसान इस बात की ज़रूरत महसूस करता है कि मुश्किल वक्त में उसकी मदद करने वाला कोई हो। मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन तमाम नकायस से पाक और मुबर्रा है। न अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ज़ौफ़ तारी होता है, न कमज़ोरी तारी होती है, न बुढ़ापा आता है, और न ही नऊज़ु बिल्लाह बीमार होते हैं ताकि इन कामों के लिए उन्हें ज़रूरत हो किसी मुआविन की। तो जब ज़रूरत ही नहीं है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को औलाद की ज़रूरत क्यों पेश आएगी? अल्लाह ताला तो खुद गनी है, जबकि बाकी सारी मखलूक अल्लाह की मोहताज है। कुरान हकीम में फरमाया सूरत मुहम्मद में, वल्लाहुल गनी व अंतुमुल फुकरा। तो यहाँ पर इरशाद फरमाया सुबहाना, अल्लाह की ज़ात पाक है, वो बेनियाज है। इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यकूलु लहू कुन फ़यकून। जब वो कोई काम करने का फैसला करते हैं तो उससे कहते हैं हो जा, तो वो हो जाता है। हर काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कब्ज़े कुदरत में है और इख्तियार में है, तो जब चाहें और जैसे चाहें उसे अंजाम दे दें। अल्लाह के कामों के रास्ते में कोई रुकावट नहीं आती, वो कुदरत रखते हैं। वो चाहें तो बगैर माँ बाप के किसी को पैदा कर दें, वो चाहें तो किसी को बगैर माँ के पैदा कर दें, और वो चाहें तो बगैर बाप के पैदा कर दें, जैसे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कोई मुश्किल नहीं, काम नहीं है। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।